स्मार्ट सेंसर है वो है ये प्रोडक्ट। ये प्रोडक्ट आप अपने प्रीमाइसिस में, अपने घर में, अपने गोडाउन्स में, बैंक्स में, हर जगह वेरी इजीली, बहुत ही आसानी के साथ इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। मान लीजिए ये प्रोडक्ट मैंने आपके प्रीमाइसिस में लगाया है। आपके प्रीमाइसिस में मेरे को इसको कहां लगाना है? आपकी एंट्री के पास कहीं भी लगा सकते हैं। मैंने मान लीजिए आपके प्रीमाइसिस पे इसको लगाया है, आपके दरवाजे के पास या आपके शटर के पास। आपको सिर्फ इतना करना है, जब भी आप अपना दुकान, अपना घर, अपना ऑफिस, अपना वर्किंग प्लेस मंगल कर रहे हैं या शाम को वस्ती कर रहे हैं जो हम बोलते हैं, तो आपको सिर्फ इतना करना है, इसका ये चाबी निकाल लेना है। ये इंडिकेटर आपको बताएगा कि आपका सिस्टम वर्किंग कंडीशन में है। साथ में ये आपको एक डिले टाइमिंग देता है, 1 मिनट का पूरे आपके प्रीमाइसिस से बाहर जाके आपका प्रीमाइसिस बंद करने का। जैसे ही आप अपने प्रीमाइसिस से बाहर चले गए तो सबसे पहले ये क्या काम करेगा? ये करेगा अपना एरिया कवर अप। कितना एरिया कवर अप करेगा? सबसे पहले ये अपने प्रीमाइसिस में, इसके फ्रंट साइड में 25 फुट लेंथ, 20 से 25 फुट लेंथ तक लंबाई में कवर अप करेगा। हाइट में देखने जाएंगे तो 5 फुट ऊपर, 5 फुट नीचे का एरिया कवर अप करेगा। साथ में 110 से 140 डिग्री एंगल का एरिया ये कवर अप करेगा। इतने एरिया में कोई भी आदमी कहीं से भी, चाहे वो शटर तोड़ के आए, चाहे वो दरवाजा खोल के आए, चाहे वो छत तोड़ के आए या आजू बाजू का दीवार या जमीन खोद के आ जाए, कहीं से भी वो आने का ट्राई करेगा, ये सिस्टम तुरंत एक्टिवेट हो जाएगा। मैं अभी आपको प्रैक्टिकली वो चीज दिखाऊंगा। मैं जैसे ही इसके सामने से मेरा हाथ और पास ऑन करूंगा, समझ लीजिए इसके रेंज में कोई आ गया। अब मैं आपको वो चीज दिखाना चाहता हूं, इस तरह से इसके सामने से पास ऑन होके। ये पास ऑन होने के साथ ही ये सिस्टम एक्टिवेट करेगा विद इन 9 सेकेंड्स। इतना जोर से सायरन बजना शुरू करेगा, इतना जोर से ये सायरन बजना शुरू करेगा कि जो आदमी अंदर आने की कोशिश कर रहा है वो 1 सेकंड के लिए वहां खड़ा नहीं रहेगा। साथ में अगर आप चाहते हैं तो इस सिस्टम के साथ हम आपके फोन से डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं। इसका मतलब गाइस, जैसे ही यहां सायरन बजेगा, वो सायरन तुरंत आपके घर में जहां आप होंगे, जहां भी आप होंगे, आपके फोन में इसका रिंग आ जाएगा और आप जैसे ही फोन उठाएंगे सायरन आपको सुनाई देगा। लेकिन जब तक, या एक बात और याद रखिए, जब तक आप अपना फोन नहीं उठाते तब तक ये आपको रिंग देता रहेगा और देता रहेगा।